हाँ, हर कोई मरेगा, जो हिंदुओं के खिलाफ जाएगा मरेगा। हम स्टूडेंटों के साथ हैं। सीधी बात, ये हिंदुस्तान है, और जो हिंदुस्तान में हिंदुओं के खिलाफ जाएगा तो भाई तो इन देश विरोधी ताकतों की सिर्फ इसलिए हिम्मत हो रही है कि बीजेपी की सरकार है, उल्टा में जेल में डाल देगी। बीजेपी है इसलिए बचे पड़े हो। बहन के दिन कांग्रेस आई ना, तुम्हारी बहन है, तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं मिलेगा।